अरे मैं ये बड़ा वाला ले लेता हूँ, लेकिन ये क्या, छोटी ने तो मुझे छोटा वाला लेने को बोला। अब चलो कोई बात नहीं, मैं हर बार छोटी को मना करता हूँ, लेकिन इस बार छोटी ने मुझे मना कर दिया। चलो मैं छोटा वाला ले लेता हूँ। चलो मैं इसमें से कैंडी निकाल लेता हूँ और इसे खा लेता हूँ। अरे ये खाने में तो बढ़िया है, लेकिन मुझे इतना मजा नहीं आएगा। अरे अब मैं ये बड़ा वाला ले लेती हूँ, लेकिन मेरा जब तक इसको लेती हूँ तब तक आप गर्लफ्रेंड से ज्यादा अपने प्यारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिख दें। बड़ा वाला ले लेती हूँ, लेकिन मेरा जब तक इसको लेती हूँ तब तक आप लोग अरे ये क्या, मुझे तो बड़ा वाला मिल गया, इसमें से एक कैंडी भैया को भी दे देंगे। ये तो बहुत बढ़िया है, मजा आ गया।